सो हे गाइस, वेलकम करते हैं सभी को शॉर्ट वीडियो 05 के चैनल पे। सो गाइस, मैं आज बताऊंगी कैसे आप लोग वॉलपेपर वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हो और गाइस नोटिफिकेशन साउंड भी चेंज कर सकते हो। तो चलो गाइस अभी वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपके ऊपर पहले एक एप्लीकेशन जो है Zedge, ये आपको पहले इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा। तो गाइस जब भी आप लोग इंस्टॉल कर आपको पहले ओपन कर लेना पड़ेगा। ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर आपको पहले वॉलपेपर सेक्शन में आ जाएगा। तो देखिए गाइस यहाँ पर बहुत सारे वॉलपेपर है। ये सब वॉलपेपर आप लोग चाहो तो इसको सेट भी कर सकते हो। सब गाइस मैं यहाँ पर ये जो वॉलपेपर है गाइस मैं यहाँ पर ये वॉलपेपर सेट कर सकता हूँ। तो कैसे गाइस, तो गाइस ये जो वाला सेक्शन डाउनलोड वाला जो सेक्शन है, तो डाउनलोड में सबको पहले चला जाना पड़ेगा। चला जाने के बाद गाइस आपको यहाँ पर पहले बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एक है सेट वॉलपेपर, लॉक स्क्रीन, एडजस्ट, सेव टू मीडिया फोल्डर और सेट बोथ, ऐसे ही बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गाइस मैं यहाँ पर वॉलपेपर सेट करना चाहता हूँ। तो गाइस पहले यहाँ पर आपको वॉलपेपर जो सेक्शन है वॉलपेपर का सेक्शन में क्लिक कर लेना पड़ेगा। तो गाइस आप लोग देख सकते हो यहाँ पर रिटर्न आ गया वॉलपेपर अपडेटेड। तो जब यहाँ पर वॉलपेपर अपडेटेड, तो गाइस मैं यहाँ पर पहले दिखना चाहता हूँ कि मेरा वॉलपेपर आया है कि नहीं आया है। तो गाइस देख सकते हो आप लोग यहाँ पर वॉलपेपर आ गया है, जो वॉलपेपर एकदम आ गया है। और गाइस आप उस ऐप में भी अभी जाना पड़ेगा। जाने के बाद गाइस आपको यहाँ पर पहले इस वाले सेक्शन में जाना पड़ेगा। सो जब भी यहाँ पर जब ये वॉलपेपर हो गया, आप चाहो तो भी वीडियो वॉलपेपर भी बना सकते हो। जैसे मैं कहा था, आप लोग चाहो तो गाइस वीडियो, ये जो वीडियो वॉलपेपर है गाइस, ये जो आप लोग चाहो तो ये इस पर भी बना सकते हो, ठीक है। और गाइस मेन को आते हैं रिंगटोन्स। तो गाइस यहाँ पर जो रिंगटोन्स है, जब आपको फ़ोन आएगा तो यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन है। जैसे यहाँ पर मानी हेस्ट का जो रिंगटोन है आप लोग देख सकते हो यहाँ पर। तो यहाँ पर जो मानी है इसका रिंगटोन आप लोग यहाँ पर सेट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल जैसे गाइस देख सकते हो आप लोग, ये जो वाला डाउनलोड वाला सेक्शन है, आपको पहले डाउनलोड वाला सेक्शन में जाना पड़ेगा। फिर आपको जाना पड़ेगा गाइस सेट रिंगटोन। आप लोग नोटिफिकेशन साउंड भी सेट कर सकते हो। जब भी आपको कोई नोटिफिकेशन आएगा ये वाला सॉन्ग होगा, ठीक है। सो गाइस ये नोटिफिकेशन साउंड आप लोग नहीं सेट करोगे तो बहुत सारे गाना है आपका आप बहुत ही ये हो जाएगा। तो गाइस जब भी यहाँ पर रिंगटोन सेट हो जाएगा, तो गाइस पहले आपको रिंगटोन में क्लिक कर देना पड़ेगा। और गाइस देखिए गाइस यहाँ पर रिंगटोन अपडेटेड हो गया, ठीक है। और गाइस और एक और चीज़ है, और गाइस यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड में जो आते हैं, नोटिफिकेशन साउंड वगैरह जब फ़ोन में जो नोटिफिकेशन